सो फ्रेंड्स, बहुत सावधान रहे जो लोग सिक्किम जाना चाहते हैं, खास करके इस टाइम में। आज तो अक्टूबर का फर्स्ट वीक चल रहा है, तो अभी मत जाइए। 1-2 हफ्ता कम से कम वेट करके जाइए, क्योंकि उत्तर पश्चिम सिक्किम या खास करके उत्तर सिक्किम पूरा बह गया है, क्योंकि लोनाग रथ फट के बन्या में, ठीक है, बाढ़ आया है जो फ्लड, इसके लिए पूरा लोनाग रथ फट के तीस्ता में जल आ गया है और तीस्ता पूरा भसा दिया है उत्तर सिक्किम को। और उत्तर वंग में भी हो रहा है, दार्जिलिंग आदि शहर में, वेस्ट बंगाल का और सिक्किम का जो नॉर्थ पार्ट है, तीस्ता के जो संलग्न एरिया है वो सारे बह गए। लगभग घर आदि जो सैनिक का जो तांबू वगैरह सब बह गया है। तो इसके लिए सावधान रहे। अभी सिक्किम जाने की प्लान को 1-2 हफ्ते कम से कम, मैं तो सजेस्ट करूँगा 1 मंथ बच जाइए, 1-2 हफ्ते कम से कम पोस्टपोन कर दीजिए सिक्किम के प्लान को, ठीक है।